जो BS6 बाइक है उसके अंदर येलो लाइट आता है मीटर के अंदर, वो येलो लाइट किस बाइक का किस काम में आता है वो आज आपको बताएंगे। जैसे ये येलो लाइट है, जैसे ये बाइक स्टार्ट होने पर ऑफ होना चाहिए। अगर ये लाइट ऑन रहता है तो बाइक में कुछ सेंसरों में प्रॉब्लम आती है, इस कारण इस बाइक का MI लाइट ऑन हो जाता है। तो ये येलो लाइट जो बाइक में दिया है BS6 में वो इस प्रकार काम करता है। इसका सिग्नल सेंसरों से है, अगर सेंसरों में दिक्कत होगी तो ये येलो लाइट ऑन हो जाएगा। ये थी छोटी सी जानकारी जो BS6 बाइक के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है।